अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ चिकन शामी कबाब की बहुत ही मज़ेदार और कमाल की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसको फॉलो करते हुए आप भी मज़ेदार से कबाब घर में बना सकते हैं। अक्सर मेंबर्स की शिकायत होती है कि शामी कबाब रेशेदार नहीं बनते। वो कौन से ऐसे मखसूस मसाले हैं जो कि इसके अंदर जाते हैं, वो सारी टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ इसी वीडियो में शेयर की जाएगी। वीडियो बहुत ही शॉर्ट है, सो वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो चलिए रेसिपी की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया था 1 कप दाल को, जो मैंने 3 से 4 घंटे पहले भिगो दी थी पानी के अंदर। आपने वो सारी की सारी दाल पैन के अंदर शामिल कर देनी है, जिसके अंदर आपने कुक करना है। इसके बाद इसके अंदर मसाले जाएंगे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, नमक, मिर्चें, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला। सारी चीज़ें आपने इसके अंदर ऐड कर देनी है। अच्छा, यहाँ पर मैं चिकन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। 1.5 पाउच चिकन जाएगा, जिसमें 2 लेग पीस है और कुछ बोनलेस पीसेस हैं। आप भी इसके अंदर बोन के साथ भी ऐड कीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। यहाँ पर अदरक मेरे पास जो है वो फ्रीज़ किया हुआ था, इसलिए मैंने 1 डली जो है वो अदरक की इसके अंदर डाल दी है। 1.5 गिलास पानी जाएगा इसके अंदर। अच्छी तरह से आपने इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पर 1 टेबल स्पून भरकर मैं लहसुन का पेस्ट भी इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। इसको हमने कुक कर लेना है। इतनी देर तक कुक कीजिएगा जब तक पानी ड्राई ना हो जाए और चिकन भी अच्छी तरह गल जाएगा और दाल भी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट लगे थे। तो दाल भी सॉफ्ट हो चुकी है और चिकन भी हमारा गल चुका है। अब आपने मेन जो यहाँ पर काम है वो क्या करना है। अक्सर मेंबर्स यहाँ पर गलती करते हैं, दोनों चीज़ें एक साथ पीस देते हैं। ये आपने गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। दाल को आपने अलग पीसना है और जो चिकन है या फिर बीफ है या मटन है, जो भी जिसमें भी आप बनाएंगे, उसको आपने अलग से उसके रेशे करने हैं। या तो आप चिकन के रेशे हाथों की मदद से कर लें, या फिर जिसके अंदर आप चटनी बनाते हैं उससे बस आपने हल्का हल्का सा इसको प्रेस करके इसके रेशे अलग कर लेने हैं। यहाँ पर दाल भी अच्छे से पीस चुकी है और रेशे भी हमारे चिकन के अच्छी तरह से रेडी हो चुके हैं। दोनों को अब आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दीजिएगा, सब्ज़ मिर्चें ऐड कर दें और थोड़ी सी कटी हुई अदरक भी इसके अंदर जाएगी। अदरक जो है वो ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो ऐड कर दें। मुझे पसंद है इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ, अदरवाइज़ इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। बस ये थे इसके सिंपल स्पाइसेस, और जो इसका कबाब को ना अलग ही लेवल दे देंगे। इसको जब आप बनाएंगे ना तो इंशाल्लाह आपको भी वही टेस्ट आएगा जो आपने मार्केट से खाए होंगे। इसको आप बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं, छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं, जो साइज़ आपको पसंद है तो उसी साइज़ में इसको बनाएं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसको आप बनाकर फ्रीज़र में रख सकते हैं 15 से 20 दिन, इवन इसको 1 माह से ऊपर तक भी आप सेव करके रख सकते हैं। इसको आप बर्गर में भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा सैंडविचेस में भी यूज़ कर सकते हैं। बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी बना कर दे सकते हैं। इसके अलावा शाम की चाय के साथ कुछ गर्मा गर्म खाने को दिल करे तो इनको बनाएं, फ्राई करें और किसी भी केचप और सॉस के साथ इसको सर्व करें। बहुत ही मज़े के लगते हैं। होपफुली कि यहाँ तक आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो गाइज़, यहाँ पर हम अंडे में कोट करके इसको ऑयल के अंदर फ्राई करते हैं। मीडियम फ्लेम पर आपने इसको फ्राई करना है। जैसे ये फ्राई होंगे तो बहुत ही कमाल के और क्रिस्पी बनेंगे। अच्छा, इसको आप इस पॉइंट पर भी फ्रीज़ कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर ये हल्के हल्के से फ्राई हुए हैं। इसको मैं ऐसे ही निकाल लूँगी, ठंडा करूँगी, और जब इसको फ्रीज़ कर लेंगे तो फ्रीज़ करने के बाद किसी भी एयर टाइट जार में डालकर इसको फ्रीज़र में अगेन रख देंगे, तो ये काफ़ी टाइम तक सेव रह सकते हैं। इसको आप ऐसे भी सेव कर सकते हैं। इसके अलावा विदाउट अंडे की कोटिंग के भी आप इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। ओके जी गाइज़, यहाँ पर बातों ही बातों में हमारे मज़ेदार से कबाब जो है वो रेडी हो चुके हैं और खुशबुएं भी बहुत ही प्यारी आ रही हैं। इसके रेशे भी बहुत ही कमाल के हैं, जैसा कि बकरा ईद आ रही है, इस पे आप इसको ट्राई कर सकते हैं, मटन में या बीफ में। ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा। और भी इस तरह की बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मेरे चैनल पर मौजूद हैं, इसका विजिट भी ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।